हूँ रजा खान, आप देख रहे हैं SS स्टार न्यूज़ 1। आइए ले चलते हैं आज की ताजा खबरों की तरफ। ईसागढ़, हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा अपील की गई थी कि आज के शाम 5 बजे सभी घरों से घंटा बजाई जाएं। ईसागढ़, आज शाम 5 बजे घर के दरवाजे पर खड़े होकर महामारी में कार्य कर रहे चिकित्सकों एवं स्वास्थ्य कर्मी एवं अन्य सभी कार्यकर्ताओं का सम्मान करने के लिए माननीय प्रमुख प्रधानमंत्री जी के आग्रह अनुसार तालियां बजाई गईं। सरकार ने 5 बजे 5 मिनट तक एक साथ ताली घंटी बजाने के लिए क्यों कहा, इससे क्या होता है आइए जानते हैं। इससे विशाल आवर्ती अनुवाद उत्पन्न होगा। जब इन चीजों को बजाया जाता है तो वातावरण में कंपन पैदा होता है जो वायुमंडल के कारण काफी दूर तक जाता है। इस कंपन का फायदा ये है कि इसके क्षेत्र में आने वाले सभी जीवाणु, विषाणु और सूक्ष्म जीव आदि नष्ट हो जाते हैं, जिससे आसपास का वातावरण शुद्ध हो जाता है। ईसागढ़ से SS स्टार न्यूज़ 1 के लिए कैमरामैन देवेंद्र कुशवाहा के साथ सजीब खान की रिपोर्ट।